أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تین باتیں ایسی ہیں جن کی جانکاری, جن کی معرفت ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے ضروری ہے. وہ تین باتیں کون سی ہیں؟ نمبر ایک اللہ کی معرفت, نمبر دو دین کی معرفت, نمبر تین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت. تو پہلی چیز ہے اللہ کی معرفت, اللہ کی پہچان, اللہ کی جانکاری. اللہ کی معرفت میں, اللہ کی جانکاری میں بنیادی طور پر کتنی باتیں ہیں؟ پانچ باتیں ہیں. نمبر ایک, نمبر ایک اللہ کے وجود کی معرفت, اللہ کے وجود کی معرفت, ایگزسٹنس آف اللہ, اللہ کے وجود کی معرفت. اللہ کے وجود کو ہم کتنے دلائل سے واضح کر چکے ہیں؟ چار طرح کے دلائل سے ہم اللہ کے وجود کو ثابت کر چکے ہیں. نمبر ایک فطری دلیل. فطری دلیل کا مطلب اللہ نے اپنے بندوں کی فطرت میں اپنے وجود کا احساس رکھ دیا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ فطری دلیل. نمبر دو عقلی دلیل. عقلی دلیل میں کتنی باتیں ہیں؟ دو باتیں ہیں. نمبر ایک نو کریشن وت آؤٹ کریٹر, نمبر دو نو سسٹم وت آؤٹ آپریٹر. بہت اچھے. تیسرے نمبر پر شرعی دلیل. شرعی دلیل میں کتنی باتیں ہیں؟ دو باتیں ہیں. نمبر ایک آسمانی کتابیں. تمام آسمانی کتابیں, ٹھیک ہے, سائنٹیفک فیکٹ. نمبر چار حسی دلیل. حسی دلیل میں کتنی باتیں ہیں؟ دو باتیں ہیں. نمبر ایک دعاؤں کی قبولیت اور انبیاء اکرام کے معجزات. دعاؤں کی قبولیت اور انبیاء اکرام کے معجزات. عرب کے ایک بدو سے, دیہاتی سے کسی نے اللہ کے وجود کے بارے میں سوال کیا, تو اس دیہاتی نے جواب دیا البعرۃ تدل علی البعیر. بعرہ بعیر پر دلالت کرتا ہے, مینگنی اون پر دلالت کرتا ہے. والاثر یدل علی المسیر, خدموں کے نشانات مسافر کا پتہ دیتے ہیں. کیا یہ برجوں والا آسمان, کشادہ راستوں والی زمین, موجوں والا سمندر کیا ایک علیم و خبیر کا پتہ نہیں دیتے ہیں؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے اللہ کے وجود کے بارے میں سوال کیا گیا تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جواب میں فرمایا حلق ایک ہے. حلق کیا ہے؟ ایک ہے, لیکن آوازیں, بولیاں, لہجے مختلف ہیں. کیا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ کوئی ان لہجوں کا خالق ہے؟ ایک حلق میں کتنی آوازیں, کتنی زبانیں, کتنی بولیاں ادا ہوتی ہیں. کیا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ کوئی ان بولیوں کا خالق ہے, کوئی ان لہجوں کا معلم ہے؟ چلیں, یہ تو ہم معلوم کر چکے ہیں کہ اللہ ہے. اللہ ہے. اب یہاں ایک سوال یہ رہ جاتا ہے, اللہ ہے تو کہاں ہے؟ اللہ ہے تو کہاں ہے؟ چلو یہ سوال میرا آپ سے ہے, اللہ کہاں ہے؟ اللہ اپنی مخلوقات سے بلند, اللہ اپنی مخلوقات سے بلند عرش پر مستوی ہے. اللہ کے بارے میں
मुसलमानों में बहुत सारे गुमराह नजरियात पाए जाते हैं। अल्लाह के बारे में मुसलमानों में बहुत सारे गुमराह नजरियात पाए जाते हैं। उन गुमराह नजरियात में से एक नजरिया है वहदतुल वजूद का। सुने हैं आप वहदतुल वजूद ये वर्ड कभी? वहदतुल वजूद का मतलब हमाउ अस्त। फारसी जबान में क्या बोलते हैं? हमाउ अस्त। कायनात में नजर आने वाली हर चीज अल्लाह है। कायनात में नजर आने वाली हर चीज अल्लाह है। अल्लाह का कोई मुस्तकिल वजूद नहीं है। यकीनन ये जो नजरिया है सराहतन किताब और सुन्नत के मुखालिफ है। किताब और सुन्नत में दूर दूर तक इस नजरिए का कोई नामो निशान नहीं है। सहाबा ताबईन और तबे ताबईन में भी इस नजरिए का कोई वजूद नहीं था। इस नजरिए को अगर हम तस्लीम कर लें तो फिर क्या लाजिम आएगा? कि खालिक और मखलूक में कोई फर्क नहीं है, क्रिएटर और क्रिएशन में कोई फर्क नहीं है, इसलिए कि हर चीज अल्लाह है। कायनात में नजर आने वाली हर चीज अल्लाह की जात का जुज है, अल्लाह की जात का पार्ट है। अल्लाह ने फरमाया वजअलू लहू मिन इबादिही जुज़अ। उन लोगों ने अल्लाह के बंदों को उसका पार्ट बना दिया। ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जब ये अकीदा रखा कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, सन ऑफ गॉड है, जब यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में ये अकीदा रखा कि ये सन ऑफ गॉड है, तो अल्लाह ने फरमाया वजअलू लहू मिन इबादिही जुज़अ। उन लोगों ने अल्लाह के बंदों को उसका पार्ट बना दिया है, उसका हिस्सा बना दिया है। इन्नल इंसान लकफूर मुबीन। यकीनन इंसान वाज़ह तौर पर काफिर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में इस बात की पेशन गोई फरमाई थी कि मेरी उम्मत का मुस्तकबिल यहूद और नसारा का पाश्त है। मेरी उम्मत का मुस्तकबिल क्या है? मेरी उम्मत उन्हीं नजरियात उन्हीं अकाइद को अपनाएगी जो नजरियात और अकाइद के यहूद और नसारा के थे। यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में इब्नुल्लाह का अकीदा रखा, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में इब्नुल्लाह का अकीदा रखा, तो मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूरुम मिन नूरिल्लाह बना दिया। अकीदा है कि नहीं है? है ना? मुसलमानों में से बहुत सारे लोगों का ये अकीदा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर का एक हिस्सा है, जुज है। अल्लाह ने फरमाया हुआ जअलू लहू मिन इबादिही जुज़अ। उन लोगों ने अल्लाह के बंदों को उसका पार्ट बना दिया, उसका जुज बना दिया, उसका हिस्सा बना दिया। यकीनन इंसान वाज़ह तौर पर काफिर है। तो ये जो वहदतुल वजूद का नजरिया है ये सराहतन किताब और सुन्नत के मुखालिफ है। अगर हम इस नजरिए को तस्लीम कर लें तो फिर ईमान और कुफर में, खालिक और मखलूक में, आबिद और माबूद में, हलाल और हराम में कोई फर्क नहीं रह जाएगा, इसलिए कि सब चीज क्या है? अल्लाह है। कायनात में नजर आने वाली हर चीज अल्लाह की जात का हिस्सा है। मुसलमानों में अल्लाह के बारे में और एक नजरिया भी है। वो नजरिया क्या है? हुलूल और इत्तेहाद का नजरिया है। उसको क्या बोलते हैं? हुलूल और इत्तेहाद। ये वर्ड सुना है आपने? इसका मतलब यह है कि बाद औकात अल्लाह ताला इंसानी वजूद में उतर आते हैं, फिर अल्लाह और उस इंसान में कोई फर्क नहीं रह जाता। वो शेर तो आपने सुना ही होगा। कौन सा शेर? वही जो मुस्तवी अर्श था, खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में, मुस्तफा होकर। नऊज़ु बिल्लाह। यही वो अकीदा है, हुलूल और इत्तेहाद का नजरिया।
ये भी सूफिया का नजरिया है, किताब और सुन्नत की रूह से ये नजरिया भी क्या है, बातिल है। जब नसारा ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का वजूद करार दिया तो अल्लाह ने न सिर्फ इस नजरिए की तरदीद की बल्कि उसे कुफर कहा। लकद कफर الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم, वो लोग काफिर हो गए, उन लोगों ने कुफर किया जिनका ये अकीदा और नजरिया है कि अल्लाह ही ईसा इब्न मरियम है। चले हम आते हैं अपने असल मौजू की तरफ। सवाल है कि अल्लाह कहाँ है, अल्लाह कहाँ है। अहले सुन्ना वल जमाअ का अल्लाह के बारे में ये अकीदा है कि अल्लाह ज़ात के एतबार से अपनी मखलूकात से बुलंद अर्श पर मुस्तवी है। अहले सुन्ना वल जमाअ ने अपनी इस अकीदे को पांच तरह के दलायल से साबित किया है। कितने? अहलुस्सुन्ना वल जमाअ ने अपने इस अकीदे को कितने तरह के दलाइल से साबित किया है? पांच टेप के दलाइल से इन्होंने अपने इस अकीदे को साबित किया है। नंबर एक, कुरान। नंबर दो, हदीस। नंबर तीन, इजमा। नंबर तीन, इजमा। नंबर चार, अकल या कॉमन सेंस जिसको हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। नंबर पांच, फितरत की गवाही। अहले सुन्ना वल जमाअ ने अपने इस अकीदे को कितने तरह के दलाइल से साबित किया है? पांच तरह के दलाइल से साबित किया है। नंबर एक, कुरान से। नंबर दो, हदीस से। नंबर तीन, इजमा। नंबर चार, अकल कॉमन सेंस। और नंबर पांच, फितरत। अब हम एक एक करके पढ़ेंगे। नंबर एक, कुरान। कुरान में इस बात की कई दलीलें मौजूद हैं कि अल्लाह ताला ज़ात के एतबार से अपने मखलूकात से बुलंद है। नंबर एक, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने आप को सिफत उलू से मुत्तसिफ किया है। ये जो हाईनेस है, क्या है इसको? सिफत उलू कहते हैं। अल्लाह ने अपने लिए हाईनेस ये सिफत साबित की है। अल्लाह के नामों में से एक नाम क्या है? अल अली है ना, अल आला है। सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला, आयतुल कुर्सी की आखिरी हिस्सा क्या है आयतुल कुर्सी का? वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह ने अपने लिए ये जो हाईनेस है जिसको सिफत उलू कहा जाता है, अल्लाह ने अपने लिए इस सिफत को साबित किया है। अल्लाह के नामों में से एक नाम है अल अली अल आला। अल्लाह के ये नाम उसके अपने मखलूकात से बुलंद होने पर दलालत करते हैं। मसला वाज़े है? वाज़े है। अल्लाह के ये जो नाम है अल अली अल आला, ये नाम अल्लाह ताला के अपने मखलूकात से बुलंद होने पर दलालत करते हैं। वाज़े है? लिख रहे हैं। तो कुरान में पहली दलील क्या हो गया? अल्लाह ने अपने लिए पुरानी मजीद में सिफत उलू यानी हाईनेस की जो क्वालिटी है उसको साबित किया है। अल्लाह ने अपने आप को सिफत उलू से मुतसिफ किया है। वाज़े है? मुश्किल तो नहीं हो रही है समझने में? आसानी से हजम कर पा रहे हैं ना? अगर कहीं मुश्किल हो रहा है तो इल्म में महसूस नहीं करना है। لا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر। मुजाहिद बिन जबर मशहूर ताबिई फरमाते हैं, शर्म करने वाला, तकब्बुर करने वाला इल्म से महरूम कर दिया जाता है। जो शर्म करता है उसे भी इल्म हासिल नहीं होता है। इल्म हासिल करने के लिए बेशर्म बनना पड़ता है। और जो तकब्बुर करता है ना, क्या हमें उनसे इल्म लेना है,
ऐसा आदमी भी इल्म हासिल नहीं कर सकता। सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अंसार की औरतों की तारीफ करते हुए फरमाई, अंसार की औरतें क्या ही अच्छी औरतें हैं, हया दीन की समझ हासिल करने में रुकावट नहीं बनी, हया दीन की समझ हासिल करने में रुकावट नहीं बनी। तो अगर कहीं समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे रोक करके पूछे, शेख इसको और थोड़ा अच्छे अंदाज में वाजे करेगा, ठीक है मैं समझाऊंगा, तीन नहीं पांच बार भी समझाएंगे हम, लेकिन हम चाहते हैं कि आप समझ समझ करके आगे बढ़े, बस ऐसे ही मुंडी ना हिलाएं कि हम लोग समझ रहे हैं, ठीक है। तो पहला नुक्ता क्या है कि अल्लाह ने कुरान मजीद में अपने लिए सिफत उलूहियत की जो सिफत है उसको साबित किया है। नंबर दो, अल्लाह ने कुरान मजीद में अपना तआरुफ करवाते हुए फरमाया है कि वो अपने बंदों के ऊपर है। अबो क्या है, पहला है हाइनस, दूसरा है अबो। अल्लाह ने कुरान मजीद में अपना तआरुफ करवाते हुए क्या फरमाया कि वो अपने बंदों के ऊपर है। जैसे अल्लाह ने फरिश्तों के मुताबिक फरमाया, यखाफूना रब्बहुम मिन फौकहिम, सूरतुल नहल आयत नंबर 50, यखाफूना रब्बहुम मिन फौकहिम वयफअलूना मा युमरून। फरिश्ते अपने रब से डरते हैं जो उनके ऊपर है, फरिश्ते अपने रब से डरते हैं जो उनके ऊपर है। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया, वहुवल काहिरु फौक इबादिही, अल्लाह अपने बंदों के ऊपर गालिब है। तो दूसरी दलील क्या है कि अल्लाह ने अपना तआरुफ करवाते हुए फरमाया कि वो अपनी मखलूकात के ऊपर है, ठीक है। पहला हाइनस हो गया, दूसरा अब हो गया। हाइनस का कौन से कुरान में कौन से आयत में कहां पे वो हाइनस की? एक तो आयतुल कुर्सी है आयत नंबर 255 और सूरतुल आला आयत नंबर 1, सब्बिह इस्म रब्बिकल आला। يخافون ربهم من فوقهم سورة النحل آية نمبر 50। نمبر 3، قرآن مجید کی وہ ساری آیتیں جن میں اترنے کا ذکر ہے، things coming down from him، things coming down from him، वो सारी आयतें जिनमें क्या है उतरने का जिक्र है या उतारने का जिक्र है। जैसे जैसे इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, किताबन अंज़लनाहु इलैका मुबारक, ऐ नबी जो किताब हमने नाजिल की है वो बहुत बाबरकत किताब है। और सूरतुल कद्र में अल्लाह ने क्या फरमाया, तनज़्ज़ुल मलाइकतु, एक तो इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतुल कद्र, आप सिर्फ एक बतौर दलील के सूरतुल कद्र ज़हन में रख लें, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतुल कद्र, हमने कुरान को नाजिल किया है कब, कदर वाली रात में। नाजिल करना किसे कहते हैं, ऊपर से उतारना, ऊपर से नीचे उतारना। तो मतलब क्या है कि उतारने वाला कहाँ है, ऊपर है। तो कुरान की वो आयतें जिसमें उतरने का जिक्र है इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला अपने मखलूकात से बुलंद है, अपने मखलूकात के ऊपर है। कितनी दलीलें हो गई, नंबर 4, कुरान की वो सारी आयतें जिनमें चढ़ने का जिक्र है, थिंग्स गोइंग अप टू हिम, थिंग्स गोइंग अप टू हिम, वो सारी आयतें जिनमें चढ़ने का जिक्र है। जैसे सूरत अल फातिर आयत नंबर 10 में अल्लाह ने फरमाया, इलैही यसअदुल कलिमुत तय्यिब, पाकीज़ा जो कलिमात हैं वो अल्लाह की तरफ, अल्लाह की तरफ चढ़ती हैं। बंदा जो भी जिक्र करता है
सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, बंदे के सारे जिक्र ऊपर चढ़ाए जाते हैं। फरिश्ते हमारी नेकियों को, हमारे आमाल को अल्लाह के हुजूर पेश करते हैं, लेकिन बिदाती के आमाल अल्लाह के हुजूर पेश नहीं किए जाते, वो खुद उसी के सर पर मार दिए जाते हैं, मर्दूद करार पाते हैं। तो अगर फरिश्ते हमारी किसी नेकी को, किसी अमल को अल्लाह के हुजूर पेश करें तो मतलब क्या है, ये हमारे अमल की कबूलियत की दलील है। फिर इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, तअरुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैही, तअरुजुल मलाइकतु, सूरतुल मआरिज आयत नंबर 4, फरिश्ते और जिब्रील अमीन उसकी तरफ चढ़ते हैं, फरिश्ते और जिब्रील अमीन उसकी तरफ चढ़ते हैं। तो वो आयतें जिनमें जिनमें ऊपर जाने का जिक्र है, ये भी अल्लाह की इस बात की दलील है कि अल्लाह अपने मखलूकात से बुलंद है। वाकई मेराज जो है हमारे इस मसले की वाज़ह दलील है कि अल्लाह ताला हर जगह नहीं है। अगर अल्लाह हर जगह होता तो फिर मेराज की जरूरत क्या थी? फिर मेराज, वाकई मेराज ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई खसूसियत नहीं रह जाती। तो वाकई मेराज भी इस बात की दलील है कि अल्लाह हर जगह नहीं है, बल्कि कहाँ है वो, अपने मखलूकात से बुलंद है, अर्श पर है। कितनी दलीलें होंगी, कितनी होगी? मेरा जुसी में है, चार हो गए ना। नंबर 5, कुरान की वो आयतें जिनमें इस बात का जिक्र है कि वो आसमान में है, अल्लाह इज अबो हेवन, वो सारी आयतें जिनमें इस बात का जिक्र है कि अल्लाह ताला कहाँ है, आसमानों में है। जैसे सूरत मुल्क आयत नंबर 16 में अल्लाह ने फरमाया, अअमिनतुम मन फिस समाई अन यक्सिफ बिकुम अल्लाह, सूरत मुल्क आयत नंबर 16 में अल्लाह ने फरमाया, क्या तुम उस जात से बेखौफ हो चुके हो जो के आसमानों में है। तो अल्लाह ने अपना तआरुफ करवाते हुए क्या फरमाया, वो कहाँ है, वो आसमानों में है। कितनी दलीलें होंगी कुरान से? 5। नंबर 6, अल्लाह ने कुरान मजीद में 7 मुख्तलिफ जगहों में, 7 डिफरेंट प्लेसेस में अपना तआरुफ करवाते हुए क्लियर कट और वाज़े अल्फाज में फरमा दिया कि वो अर्श पर मुस्तवी है। इसकी एक दलील सूरह ताहा आयत नंबर 5 है, जिसमें अल्लाह ने फरमाया, अर्रहमानु अलल अर्शि स्तवा। कुरान में लगभग 7 डिफरेंट प्लेसेस में अल्लाह ने अपना तारुफ करवाते हुए वाज़े तौर पर फरमा दिया तो कहाँ है वो, कहाँ है, अर्श पर मुस्तवी है। तो ये हो गई कुरानी मजीद से हमारी दलीलें। कितनी दलीलें? 6 दलील है ना। नंबर 1 हाइनेस, नंबर 2 अबाव, नंबर 3 थिंग्स क्या, हाँ, नंबर 4 थिंग्स गोइंग अप, हाँ, नंबर 5 अल्लाह आसमानों के ऊपर है, नंबर 6 अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। तो एक दलील हो गई कुरान, अब हमको चलना है किसकी तरफ, हदीस की तरफ। सबसे पहले मेरा एक सवाल आपसे है, सवाल ये है, हदीस की तारीख क्या है? हदीस की तारीख, गरचे इसका ताल्लुक उसूले सलासा से नहीं है, ठीक है, इसका ताल्लुक है हदीस से, मुस्तलहुल हदीस से। हदीस की तारीख क्या है? सवाल ये नहीं है क्या वही, क्या हदीस वही है कि नहीं है, यकीनन हदीस ये वही है,
हसन बिन अतिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, كان جبريل ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم بالسنة كما ينزل عليه بالقرآن, جس طرح جبريل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن لے کر کے اترتے تھے, اسی طرح حدیث لے کر کے اترا کرتے تھے. تو حدیث یہ وحی ہے, دلیل ہے, حجت ہے, یہ تو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, اس میں اختلاف نہیں ہے الحمدللہ. کم از کم یہاں جو بیٹھے ہیں ان میں تو اختلاف نہیں ہے نا, حدیث دلیل ہے نا ہمارے لیے, ٹھیک ہے. ویسے چار دلیلوں کو الادلہ المتفق علیہ کہا جاتا ہے, چار دلیلیں ہیں جن کو کیا کہا جاتا ہے, الادلہ المتفق علیہ, چار دلیلیں ایسی ہیں جن کے دلیل ہونے پر اتفاق کر لیا گیا ہے, وہ ساری امت ان چار باتوں کے دلیل ہونے کو تسلیم کرتی ہے. وہ کون سی ہیں چار باتیں جن کے دلیل ہونے کو تسلیم کر لیا گیا ہے, کوئی بتا سکتے ہیں؟ قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس. قرآن حدیث یہ جو دو ہیں نا, ان کو الادلہ الاصلیہ کہا جاتا ہے. کیا ہے؟ قرآن اور سنت کو الادلہ الاصلیہ کہا جاتا ہے, اجماع اور قیاس کو الادلہ الفرعیہ کہا جاتا ہے. یہ جو چار دلائل ہیں جن کے دلیل ہونے پر گویا ایک طرح سے امت کا اتفاق ہے, اختلاف نہیں ہے نہ اہل حدیث میں, نہ حنفی میں, نہ شافی میں, نہ مالکی میں, نہ حنبلی میں, پوری امت ان چار باتوں کی دلیل ہونے کو مانتی ہے. اس میں سے دوسری بات حدیث ہے. سوال یہ ہے حدیث کی تعریف کیا ہے؟ تعجب ہو رہا ہے مجھے کہ حدیث کی تعریف اکثروں سے ادا نہیں ہو پا رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کی سنتوں سے ہماری محبت ہے نا, سب لوگ بتا رہے ہیں لیکن پارٹ پارٹ جز ایک حصہ, ٹھیک ہے. حدیث کسے کہتے ہیں؟ حدیث کہتے ہیں ہر اس قول, فعل, تقریر. کتنی باتیں ہیں؟ ہر قول, فعل, تقریر. بعض محدثین نے اور ایک چیز کا بھی اضافہ کیا ہے, او وصفین. او کیا ہے؟ وصفین, قول, فعل, تقریر, وصف کو. وصف میں کیا آتا ہے؟ خلقی اور خلقی اوصاف. ایک ہوتا ہے خلق اور ایک ہوتا ہے خلق. خلق اور خلق میں فرق کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا مانگا کرتے تھے, اللہم احسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ تو نے میری بناوٹ, یہ جو اسٹرکچر جو دکھ رہا ہے جسمانی, جو ظاہری اسٹرکچر, اس کو کیا بولتے ہیں؟ خلق. کیا بولتے ہیں اس کو؟ اللہ تو نے میرا خلق اچھا بنایا ہے, خلق بھی اچھا بنا دے, خلق کیریکٹر. وسطوں میں دو چیزیں ہیں, ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کیسے تھے, آپ کا رنگ کیسا تھا, آپ کی خد کیسی تھی, اور آپ کے ہاتھ کیسے تھے, ریشم سے زیادہ نرم ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یہ خلقی اوصاف ہیں. اور نمبر دو خلقی, آپ کے کیریکٹر, آپ کے اخلاق, آپ کا بیہیویئر کیسا تھا, اس کو کیا بولتے ہیں؟ خلقی اوصاف. تو حدیث کی تعریف میں کتنی باتیں بیان کی گئی ہیں؟ قول, فعل, تقریر اور وصف, جن کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی ہو. یہ بہت اہم ہے, تاریخ کے اس حصے پر آپ فوکس کریں. قول, فعل, تقریر اور وصف جس کی نسبت نبی کی طرف کی گئی ہو, جس کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہو؟
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की गई हो। तो मालूम क्या हुआ, हर वो बात, हर वो फेल, हर वो तकरीर जिसकी निस्बत नबी की तरफ की गई हो, जरूरी नहीं है कि वो निस्बत सही हो। बात समझ रहे हैं। मुहद्दिसीन ने किसी भी हदीस के सही होने के लिए 5 कंडीशन जिक्र किए हैं। अगर कोई भी कौल, फेल, तकरीर जिसकी निस्बत नबी की तरफ की गई हो, अगर उन 5 कंडीशनों पर मुकम्मल उतरे तो हदीस सही होगी, वरना या तो ज़ईफ होगी या तो मौज़ू होगी। वो 5 कंडीशन मुझे आपके सामने नहीं रखने हैं, समझ रहे हैं, वो किसी और मौके पर, क्योंकि इसका हमारे इस मौज़ू से कोई ताल्लुक नहीं है। तो हदीस किसे कहते हैं, हर उस कौल को, फेल को, तकरीर को, वस्फ को जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कर दी गई, समझ रहे हैं। अल्लाह ताला का अपने बंदों से ऊपर होना कुरान से साबित है और हदीस से साबित है। उमूमन अहले इल्म हदीस की 3 किस्में ही जिक्र करते हैं, कौल, फेल, तकरीर, है ना। अल्लाह ताला का अपने मखलूकात से बुलंद होना हदीस की इन 3 किस्मों से साबित है। अब इन 3 किस्मों की एक एक मिसाल मैं आपको दूंगा। पहले हम चलते हैं हदीस कौली की तरफ। आप कोई ऐसी कौली हदीस बता सकते हैं जिससे पता चलता है कि अल्लाह अपने मखलूकात से बुलंद है? कोई एक हदीस आप बताएं मुझे, कोई भी हदीस। नहीं याद है, औरत से पूछे गए अल्लाह कहाँ है, कौली हदीस, कौली हदीस। वो जो हदीस है खुद से कि हर रात तहज्जुद के वक्त अल्लाह ताला आसमान नाज़िल होता है, ठीक है, उसमें भी एक हद तक है। और वाज़े हदीस, एक हदीस तो सबको याद होगी, इरहमु मन फिल अर्दी यरहमुकुम मन फिस, जमीन वालों पर रहम करो आसमान वाला तुम पर, यह हदीस तो याद है। और फिर इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में क्या पढ़ते थे, सुभान रब्बियल आला, ये कौली दलील हुई है, ठीक है। अब हम चलते हैं पहली दलील। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी उंगली आसमान की तरफ उठाना, हज्जतुल वदा के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आरफा के मैदान में खुतबा दिया, सहाबा से पूछा अला हल बल्लगतु, क्या मैंने पहुंचा दिया है, क्या मैंने अमानत पहुंचा दी है। सहाबा ने कहा नाम, अल्लाह के रसूल आपने पहुंचा दिया है, आपने अमानत पहुंचा दी है। फिर से आपने पूछा अला हल बल्लगतु, ए लोगों क्या मैंने पहुंचा दिया है। तो सहाबा ने कहा नाम, अल्लाह के रसूल आपने पहुंचा दिया, आपने अमानत का हक अदा कर दिया है। फिर से पूछा अला हल बल्लगतु, ए मेरे साथियों क्या मैंने पहुंचा दिया है, क्या मैंने तबलीग कर दी है। सहाबा ने कहा हाँ। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ए अल्लाह तू गवाह रहना। फिर अपनी उंगली आसमान की तरफ की, फिर लोगों की तरफ की, अल्लाह इनकी इस बात पर तू, अल्लाह इनकी इस बात पर तू गवाह रहना। गोया आपने अपने फेल से साबित कर दिया कि अल्लाह कहाँ है, आसमानों में है। इसी तरह दुआ करते हुए अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाना, ये भी इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला कहाँ है, आसमानों पर है, वो ऊपर है। कौली हदीस हो गई, फेली दलील हो गई। अब हम कौन सा बैलेंस है, तकरीरी हदीस। किसी ने यहाँ कोई हदीस जिक्र की थी, हाँ यही है ना, ठीक है। मुआविया बिन हकम अस-सुल्लमी रजी अल्लाह ताला ने, इनकी एक लोंडी थी, एक वाकिया है, इन्होंने अपनी लोंडी को एक मरतबा गुस्से में एक तमांचा रसीद कर दिया,
बाद में इनको अपने इस अमल पर पछतावा हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, इसका जिक्र किया, वो इनको शर्मिंदगी हुई, नदामत हुई अपने इस फेल पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया बिन हकम अस-सुल्लमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, तुम्हारी जो लौंडी है उसे मेरी खिदमत में तलब करो, हाजिर करो। चुनांचे जब वो लौंडी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, जब उसको आपकी खिदमत में हाजिर किया गया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लौंडी के ईमान का एग्जाम लेने के लिए, उसके ईमान का इम्तिहान लेने के लिए दो सवाल पूछे। कितने सवाल? दो सवाल। अमूमन लोग इस सवाल को हमारे माशरे में अहमियत ही नहीं देते, क्या सवाल है। रसूलुल्लाह ने पहला सवाल उस औरत से पूछा, उस लौंडी से पूछा, अय्यनल्लाह। क्या कहा, क्या पूछा? अय्यनल्लाह, अल्लाह कहाँ है? उसने कहा किस समा, क्या कहा उसने? आसमान में। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मन अना, मैं कौन हूं? उसने कहा, आप अल्लाह के रसूल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया बिन हकम अस-सुल्लमी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से कहा, आतिकहा फइन्नहा मुमिना, इनको आजाद कर दो, ये मुमिना लेडी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ईमान की शहादत दी उनके जवाब पर। अगर उस लौंडी का जवाब गलत होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इस्लाह फरमाते कि नहीं फरमाते? तो सवाल जवाब सही था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उस लौंडी के ईमान की शहादत भी कहा, ये मोमिना है। तो हमें भी किसी के ईमान का एग्जाम और इम्तिहान लेना है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह उससे क्या पूछना है? ऐन अल्लाह। तो लोगों के डिफरेंट जवाब आएंगे, कोई कहेगा काबतुल्ला में है, कोई दिल में है। सूफिया से पूछेंगे तो हर जगह अल्लाह है, माफिल जुब्बत इल्लल्लाह, जुब्बे में भी अल्लाह है कहेंगे। तो इसी बिना पर इस मसले को जानना बहुत जरूरी है, गरचे लोग इसको हल्के में लें या नजरअंदाज करें, लेकिन अकीदे का एक अहम तरीन मसला है ये। किसी बिना पर इसको फोकस करके, अहमियत देकर के पढ़ाया जा रहा है। तो अल्लाह ताला का अपने मखलूकात से बुलंद होना कितनी तरह की दलाइल से साबित है? कुरान, हदीस, इजमा। इजमा का मतलब गोया इस मसले में कौरों ने बोला कि मुसलमानों का। देखिए यहां एक मसला जहन में रखें, दुनिया के मामले में आप आगे जाएं, दुनिया के मामले में क्या करें आप, दीन के मामले में आपको पीछे जाना पड़ेगा। दुनिया के मामले में आप आगे जाएं, आप किसी अकीदे के बारे में, किसी फिक्र के बारे में चेक करना चाहते हैं, क्या ये अकीदा सही है कि गलत है, उसको कैसे चेक करेंगे? आप इस फिक्र को पीछे लेकर के जाएंगे। कितना पीछे? हाँ, इतना पीछे जाएं, जाकर के देखें क्या ये अकीदा नबी के जमाने में था, सहाबा का ये अकीदा था, ताबईन में से किसी ने इस फिक्र को अपनाई थी। तो किसी भी अकीदे को चेक करने के लिए हमको आगे नहीं देखना है बल्कि पीछे जाना है। दुनिया में आप आगे बढ़े, लेकिन मुसलमान क्या करना है? दुनिया में पीछे है, दीन में आगे। जो भी इजादत है ना, दीन में है, दुनिया में क्या भी मुसलमान के पास इजादत नहीं है अपनी। हालांकि शरीयत हुक्म देती है कि दुनिया में इजादत करो, ये बाप कुशादा है। अब जो भी चीजें ईजाद करना चाहती है दुनिया में, दीन में नहीं, दीन में पीछे जाओ। रसूलुल्लाह ने फरमाया, खैरुन नास खल्नी, सबसे बेहतरीन लोग मेरे जमाने के लोग हैं। थुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, फिर उसके बाद के लोग हैं, फिर उसके
भारतीय लोग हैं। तो किसी भी अकीदा और फिक्र को चेक करने के लिए हमको पीछे जाना है। अल्लाह ने फरमाया ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, हिदायत के वाज़ह हो जाने के बाद जो रसूल से इख्तिलाफ करेगा और यत्तबि गैर सबील المؤمنین, मोमिनीन के रास्ते के अलावा पर चलेगा। हमको मोमिनीन के रास्ते पर चलना है, किनके रास्ते पर? हमारा अकीदा वही हो जो सहाबा का अकीदा था, हमारा अकीदा वही हो जो ताबईन का था, तबे ताबईन का था। मोमिनीन के रास्ते से हमको नहीं हटना है। सहाबा का एक अकीदा हो, हम सहाबा इकराम के अकीदे के खिलाफ में एक नया अकीदा घड़े, तो ये आदमी की गुमराही की अलामत है। जो रसूल से इख्तलाफ करेगा, मोमिनीन के रास्ते के अलावा पर चलेगा, अल्लाह ने फरमाया नवल नहीं ही माता वल्ला, हम वो जिधर चलेगा हम उसे चलने देंगे, और क़यामत के दिन क्या करेंगे? जहन्नम में दाखिल करेंगे। जहन्नम क्या जी? बुरी जगह है, बुरा ठिकाना है। तो कभी मोमिनीन के रास्ते से आपको नहीं हटना है। तो हमारी दावत यही है, अहले हदीस की दावत यह है कि दीन को मालूम करने के लिए पीछे जाओ। किसी अकीदे को चेक करना चाहते हैं, क्या करो? पीछे जाओ। तो सहाबा ताबईन, तबे ताबईन, कुरून उला के मुसलमानों का अल्लाह के बारे में यही अकीदा था, यही नजरिया था कि अल्लाह कहाँ है, कहाँ है? आसमानों पर, अर्श पर मुस्तवी है। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले पर एक किताब लिखी है, और उसमें उन्होंने सहाबा ताबईन और तबे ताबईन का इस मसले पर इजमा नकल किया है कि कुरून उला के सारे मुसलमान इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अल्लाह ताला ज़ात के एतबार से अर्श पर मुस्तवी है। ठीक है, इमाम ज़हबी ने और दीगर अहले इल्म ने सहाबा ताबईन का इजमा नकल किया है इस मसले पर। बात वाज़ह है? तो कुरान, सुन्नत, इजमा, और चौथे नंबर पर क्या है दलील हमारे पास? अकली दलील। ये जो उलू है, हाइनस है, ये इसको सिफत कमाल कहा जाता है। ये कामिल दर्जे की सिफत है। तमाम अकलमंद लोग मानते हैं कि ये जो हाइनस है, ये क्या है? ये एक अच्छी सिफत है, कमाल दर्जे की सिफत है। यकीन अल्लाह ताला इस सिफत का दूसरों से ज्यादा हकदार है। तमाम अकलमंद लोग मानते हैं कि ये जो हाइनस की जो सिफत है, ये क्या है? गुड क्वालिटी है, अच्छी क्वालिटी है, ये कमाल दर्जे की क्वालिटी है। जब ये कमाल दर्जे की क्वालिटी है, तो इस क्वालिटी का सबसे ज्यादा हकदार कौन है? अल्लाह ताला है। अकल का यही तकाजा है। ठीक है, अब आखिरी बचा क्या है? कुरान, सुन्नत, इजमा, अकल और फितरत। फितरत बच गया है ना। जिस तरह अल्लाह ने अपने बंदों की फितरत में अपने वजूद का एहसास रख दिया है, इसी तरह अल्लाह ने अपने बंदों की फितरत में ये बात भी रख दी है कि वो ऊपर है। इसी बिना पर जब भी इंसान को कोई मुसीबत आती है, कोई परेशानी उसे परेशान कर देती है, तो फौरन अपनी निगाहें कहां दे? आसमान की तरफ करता है। तो अल्लाह ने इंसानों की फितरत में रख दिया है, जब भी मुसीबत आती है वो फौरन आसमान की तरफ देखता है। तो ये फितरत की गवाही है। छोटा बच्चा, आप उससे पूछें बेटा अल्लाह कहाँ है, तो क्या करेगा? फौरन अपनी उंगली आसमान की तरफ करेगा, क्योंकि बच्चा जो है ना, वो फितरत पर कायम है। वो फिर बाद में जब बड़ा होगा, फितरत बदल जाएगी, तो कहेगा मेरे दिल में है, खाने काबा में है। लेकिन जब तक वो अपनी फितरत पर बाकी है, उसका जवाब क्या होगा? अल्लाह आसमानों पर है। फिरौन जो खुद को अना रब्बुकुमुल आला कहा करता था, उसने एक दफा हामान से कहा, या हामान, ऐ हामान, मेरे लिए एक बहुत बड़ी इमारत बना दे, ताकि
मैं उस महल पर, उस इमारत पर चढ़ करके आसमान के रास्तों तक पहुंच जाऊं और मूसा के माबूद को झांक लो। तो भैया फिरौन भी मानता था कि अल्लाह कहाँ है, ऊपर है। तभी तो उसने क्या कहा, मेरे लिए एक ऊंची इमारत बना लो, एक टावर बनाओ मेरे लिए। क्या करो, टावर बनाओ ताकि मैं उस पर चढ़ूं। और अक्बर या इला इलाही मूसा, मूसा के माबूद को झांकूं। वे फिरौन भी मानता था कि अल्लाह कहाँ है। आज मुसलमानों का अकीदा फिरौन से भी गई गुजरा है। खैर चले, आखिरी एक सवाल है, इस पर मैं खत्म करता हूँ इंशाल्लाह। अगले दर्स में अल्लाह की मारिफत खत्म करके हमको दीन की मारिफत पे शुरू करना है। अगले दर्स में अल्लाह की मारिफत कोशिश करूंगा कि खत्म कर दूं। आखिरी सवाल मौजू से मुताबिक, सवाल ये है, जब अल्लाह ताला जात के एतबार से अपनी मखलूकात से बुलंद है, अर्श पर है, तो फिर कुरान मजीद की उन आयतों का मतलब क्या है जिनमें अल्लाह ने फरमाया, हुवा माअकुम अइनमा कुंतुम, तुम जहां भी रहो वो तुम्हारे साथ है। क्या है तो इसी बिना पर लास्ट दर्स में या उससे पहले पहले दर्स में मैं बताया था कि हमारे पास इल्म नाफे की तीन बुनियादें हैं। एक फहमे सलफ है, क्या है, कुरान की आयतों को सहाबा ताबईन तबे ताबईन की समझ से समझना। वो माअकुम की तफसीर में अब्दुल्ला बिन अब्बास और बहुत सारे ताबईन का कौल है कि इल्मुहु माअकुम, क्या है, अल्लाह का इल्म तुम्हारे साथ है। वो जात के एतबार से कहाँ है, अर्श पर मुस्तवी है। इमाम बुखारी पर रहमतुल्लाह अलैह से जब इन आयतों के बारे में सवाल किया गया तो इमाम बुखारी पर रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बहुत अच्छे अंदाज में वादे किया। फरमाया, आपका दोस्त जो है ना किसी दूसरे मुल्क में रहता हो, किसी दूसरे शहर में रहता हो, आप परेशान हो, आप तो बजरिए खत पे आप अपनी परेशानी से उसको बाखबर कर रहे हैं, मैं दोस्त मैं परेशान हूँ, घर के हालात ऐसे हैं। खत पढ़ने के बाद आपका दोस्त क्या कर रहा है, आपको रिप्ले कर रहा है, मत घबरा मैं तेरे साथ हूं। ऐ दोस्त, ऐ भाई, मत डर मैं तेरे साथ हूं। आपके साथ होने का मतलब यह है कि वो जिस्मानी तौर पर उसके साथ है नहीं, बल्कि क्या बताना चाह रहा है कि डर नहीं, मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरा सपोर्ट करूंगा। तो अल्लाह का मोमिन के साथ होने का मतलब ये है कि वो उनको देख भी रहा है और साथ ही सपोर्ट भी करेगा मोमिन की। एक होता है मईयत आमा, अल्लाह की मईयत सारे इंसानों के साथ है, वो उनके आमाल को देख रहा है, सुन रहा है, वो देखने सुनने के एतबार से وَلَا تَقَافَ إِنَّنِي مَعَكُمَا أَسْمَعُ وَأَرَى। अल्लाह ने मूसा और हारून से क्या कहा, डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूं। फिर आगे अल्लाह ने क्या फरमाया, कैसे साथ हूं, أَسْمَعُ وَأَرَى, सुन भी रहा हूं, देख भी रहा हूं। तो अल्लाह सुनने और देखने के एतबार से क्या है, साथ है, पर नज़ात के एतबार से कहां है, अर्श पर मुस्तवी है। ये ऐसे ही है जैसे हम लोग बसा वक्त हम लोग कहते हैं कि मैं गाड़ी में जा रहा था, चांद मेरे साथ सफर कर रहा था। क्या गाड़ी में आपके पीछे बैठा हुआ था, चांद पीछे बैठा हुआ था, वो तो है अपनी जगह पर, आप क्या बोल रहे, उसकी रोशनी आपके साथ है। तो अल्लाह ताला अर्श जात के एतबार से अर्श पर है, लेकिन देखने सुनने जानने के एतबार से अल्लाह क्या है, हर जगह है। तो अल्लाह के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए जरूरी है। अल्लाह की मारिफत में पहला पॉइंट है अल्लाह के वजूद की मारिफत, नंबर दो रुबूबियत उलूहियत अस्मा और सिफात, अम्र नहीं की मारिफत। इंशाल्लाह अगले दर्स में कोशिश करेंगे कि कम से कम जितना हो सकता है इस मसले को कवर करके फिर हम दीन के मारिफत पर चलें। ठीक है, आज के लिए इंशाल्लाह इतनी गुफ्तगू,
काफी रहेगी। इसी मौजू से रिलेटेड किसी का कोई सवाल हो तो वो अपना सवाल पूछ सकते हैं। सजदे में क्या पढ़ते हैं? सजदा क्यों, सजदे में पढ़ते क्या है? सुभान रब्बी आला की गवाही देते हैं। सजदा क्या है? बंदा अल्लाह के सामने इंतहाई आला दर्जे की आजिजी और इंकिसारी का मुजाहरा कर रहा है। बंदा एक एक इंतहाई लाचारगी है अल्लाह के सामने, एक इंतहाई आजिजी की दलील है। फिर दूसरा, अकीदा जो है ना, ये लॉजिक की अकल से साबित नहीं होता है। अकीदा ये किताब और सुन्नत से साबित होता है। किताब और सुन्नत में जब अल्लाह ने अपने बारे में वाज़ेह तौर पर फरमा दिया है तो फिर इस तरह की अकली बातें करना ये किसी भी मुसलमान के लिए ज़ेब नहीं देता है। इसीलिए अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अगर दीन की बुनियाद अक्ल और राय पर होती तो मौज़ों के नीचे, सॉक्स के नीचे मसाह करना ऊपर मसाह करने से ज्यादा, इसलिए कि अक्ल यही कहती है कि गंदगी नीचे लगती है इसलिए सॉक्स के नीचे मसाह किया जाए, लेकिन शरीयत हुक्म देती है कि ऊपर मसाह किया जाए। तो दीन की बुनियाद अक्ल पर नहीं है, किस पर है? कुरान और सुन्नत पर है। अल्लाह का अब अपने मखलूकात से बुलंद होना ये अकल के खिलाफ भी नहीं है बल्कि अकल के आईन मुताबिक है। ठीक है, देखिए यहाँ एक बात जहन में रखें, मुसलमानों में जो भी खराबियां हैं, गुमराहियां हैं, उसकी बुनियादी वजह है अल्लाह की अजमत को ना जानना। अल्लाह की अजमत को ना जानना। अल्लाह ने फरमाया वमा कदरुल्लाह हक कदरिही, लोगों ने अल्लाह की ऐसी कदर नहीं की जैसे उनको कदर करनी चाहिए थी। अल्लाह की अजमत का अंदाजा आप इस आयत से लगाएं। अल्लाह ने फरमाया ये जो जमीन है वल अर्द जमीअन क़ब्ज़तुहु यौम अल क़ियामा, क़यामत के दिन सारी की सारी जमीन अल्लाह की मुट्ठी में है। और ये जो आसमान है ना, क़यामत के दिन अल्लाह के दाहिने हाथ में लपटे हुए होंगे। वस्समावातु मतवियातुन बियमीनिही, ये जो पूरी कायनात है अल्लाह के सामने एक राई के दाने के बराबर है। जो अल्लाह की कुर्सी, कुर्सी के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि वसीअ कुर्सियु समावाति वल अर्ध, और कुर्सी की तफसीर में ये बात भी कही गई है कि मौदिउ क़दमिर रहमान, रहमान के कदम रखने की जगह है ये। ठीक है, तो ये जो कायनात अल्लाह के सामने, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इंसान जब जब अपनी अकल से सोचता है ना तब इस तरह की बातें करता है। जब जब इंसान को अल्लाह की अजमत का अंदाजा हो जाए कि मेरी रब, मेरा रब कितना अजीम है, ये कायनात उसके सामने जर्रा है, क़यामत की जमीन उसकी मुट्ठी में होगी और सातों आसमान उसके दाहिने हाथ में लपटे हुएंगे, मेरा रब इतना अजीम है। अगर कोई चीज आपके हाथ में हो, मैं कहूँ आप उसके अंदर हैं, तो ये कायनात अल्लाह के सामने है क्या? उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो अल्लाह की अजमत को नहीं पहचानने की वजह से ये सारी गुमराहियां मुसलमानों में आई हैं। अगर अल्लाह की अजमत को जान ले, मालकुम ला तर्जुना लिल्लाहि वकारा, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा था, क्या बात है तुम क्यों अल्लाह की अजमत का अकीदा नहीं रखते? तो अल्लाह की अजमत को ना जानने पहचानने की वजह से ये सारी गुमराहियां मुसलमानों में आई हैं। अगर अल्लाह की अजमत को पहचान लें तो ये सारी गुमराहियां खत्म हो जाएंगी। ठीक है, नजरिया तो कुफर है, अमल कुफर है। अमल क्या है? देखिए आगे इंशाल्लाह किसी मौके पर हम लोग इस मौजू को भी, अगली किताब अगर आप चाहें, अगर आपका शौक हो तो नवाकिद इस्लाम हम लोग पढ़ेंगे, वहाँ हम लोग वहाँ मैं थोड़ा तफसील से कुछ चीज़ें बताऊंगा। एक होता है अमल एक कुफर और एक होता है काफिर, एक होता है अमल एक कुफर और एक होता है काफिर। हर वो शख्स जो किसी कुफरिया काम को करता है ज़रूरी नहीं है कि वो काफिर भी हो।
आप अमल के बारे में हुक्म लगाएं, आमिल के बारे में नहीं है। आप अमल के बारे में हुक्म लगाएं, तेरा अमल, तेरा कौल, तेरा अकीदा, नजरिया, ये कुफ्रिया है। लेकिन अगर कोई इस नजरिए को अपना रहा है तो आप नहीं बोल सकते तो काफिर है तो मुशरिक है। अगर वो कलमा पढ़ने वाला ठीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने वाला, अगर कोई ऐसा काम कर रहा है जिसकी वजह से वो इस्लाम से निकल रहा हो, शिर्किया काम या कुफ्रिया काम कर रहा हो, तो हम उससे नहीं कह सकते कि तू काफिर है, तू मुशरिक है, नहीं बोल सकते। तेरा अमल काफिराना है, तेरा अमल मुशरिकाना है। तू काफिर कहने के लिए बहुत सारे कंडीशन है। ये अवाम का डिपार्टमेंट नहीं है, ये उलमा का है। उलमा में भी जो इल्म में जो मजबूत है ना, वासिखी नफिल इल्म जिनको कहा जाता है, मजबूत इल्म रखने वाले, ये उनका काम है। इसलिए कि पर्टिकुलर आदमी पर कुफर का हुक्म लगाने के लिए बहुत सारे कंडीशन है। वो कंडीशन अगर अप्ले होंगे तो तभी तू काफिर है कह सकते हैं। तब भी क्या है, अगर मसलियत इसमें हो कि उनको काफिर ना कहा जाए तो ना कहें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुनाफिकीन ने कई मरतबा ऐसे बातें कहीं, वो कुफ्र के दायरे में आ चुके थे, लेकिन फिर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं कत्ल नहीं करूंगा। उमर बिन खत्ताब वगैरह ने कई मरतबा कहा, अल्लाह के रसूल हुक्म दे, नाफिक की गर्दन उड़ा दूंगा। रसूल फरमाए कि नहीं, लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करता है, लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करता है। तो कितनी मरतबा कुफरिया काम, कुफरिया हरकतें मुनाफिकीन से, लेकिन फिर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि नहीं, काफिर कहना या कत्ल कर देना ये मसलहत के खिलाफ है। ये क्या है, मसलहत के खिलाफ। तो अगर सारे शुरूत अगर अपले हो गए तब भी जरूरी नहीं है कि हम कहें तो काफिर है वगैरह, तो उसमें मसलहत का भी हमें ख्याल करना जरूरी होता है। अब काफिर कह दिए किसी को भी, तुम्हारे और उसके दरमियान दीवार आ गई, फिर आप उसे क्या नसीहत करेंगे? आपने तो दीवार कायम कर दी काफिर कहने के बाद, फिर वो कहां सुनेगा आपकी बात? तो पहली बात तो ये है, आप किसी भी नजरिए के बारे में कहें कि ये अकीदा क्या है, कुफरिया है, लेकिन अगर कोई उस नजरिए को अपना रहा है तो तू काफिर है ना कहें। बात समझ रहे? अमल कुफर को करने वाला काफिर होना ये जरूरी नहीं है। कुफर को करना जिहालत की वजह से हो सकता है। देखिए, यहां मैं एक हदीस दे देता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक आदमी का जिक्र किया, तो उसने अपने बच्चों को वसीयत की थी कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी लाश को जला देना, हड्डियों को पीस देना, तूफान वाले आंधी वाले दिन का इंतजार कर देना, फिर हवा की नजर कर देना, इसलिए कि मेरे बच्चों मैंने जिंदगी में कभी नेकी नहीं की है, मैं मर जाऊं तो अल्लाह मुझे ऐसी सजा देगा कि इस जैसी सजा उसने किसी को न दी होगी। बच्चों ने ऐसे ही किया, कुल अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, उसे जिंदा करके अल्लाह के सामने हाजिर किया गया। अल्लाह ने पूछा, ऐ मेरे बंदे, तूने ऐसी वसीयत क्यों की अपने बच्चों को? अल्लाह, तेरे डर की वजह से, मेरे डर की वजह से, जा मैंने तुझे माफ कर दी। इस हदीस से बज़ाहिर क्या लग रहा है आपको? वो अल्लाह की कुदरत को नहीं मानता था कि अल्लाह दोबारा जिंदा करने पर कादिर है, तभी तो उसने कहा जला दो, पीस दो, उड़ा दो। बज़ाहिर यही तो लग रहा है कि अल्लाह की कुदरत को नहीं मानता था, लेकिन उस अल्लाह ने उसे माफ किया कि नहीं किया? किया माफ उसको अल्लाह ने। मुमकिन है कि आदमी कोई नजरिया अपनाए जिहालत की वजह से। तो आगे मैं बताऊंगा इंशाल्लाह, नवाफिल इस्लाम पढ़ेंगे अगर आप शौक रखते हैं तो, वहां थोड़ा तफसील से हम लोग, जवाबित तकफीर कहा जाता है किसी भी आदमी को काफिर कहने के, जवाबित क्या है, कंडीशन क्या है, वो एक अलग मौजू है वो। तो अब बस आपको इतना जहन में रखें, आप किसी आदमी को काफिर ना कहें, ये आपका डिपार्टमेंट नहीं है, खुद मेरा भी नहीं है, ये रासिखीन अहले इल्म का है, बड़े बड़े उलमा का है, किबार अहले इल्म का है। कम से कम आप दाई हैं, कम से कम आपको तो इससे गुरेज करना चाहिए।
ठीक है।